In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and beneficent. Assalamu alaikum, dear students. Welcome to DPS online classes. I am your computer teacher. Chapter 2, Input and Output Devices. Class 4, presented by Mrs. Anila Vaseem. Objectives of lesson. By the end of the lesson, students will be able to identify different input devices, to describe and operate the input devices. Dear students, in your previous classes, you have learned about input and output devices. Before starting our lesson, you must know about input devices and output devices. Input devices, devices such as the keyboard and the mouse, which help you to enter data into the computer, are called input devices. ऐसे devices जैसे keyboard और mouse हैं जिनकी मदद से हम computer के अंदर data enter करते हैं, उनको हम input devices कहते हैं. Output devices, devices such as the monitor and the printer through which you see the output are called output devices. ऐसे devices जैसे monitor और printer हैं जिनकी मदद से हम computer के अंदर से लिया गया output देख सकते हैं. Computer peripherals. Input and output devices are together are called computer peripherals. Input और output devices दोनों जब together होती हैं, अकच्छी होती हैं, उनको हम computer peripherals कहते हैं. Today, I'm going to tell you about some of input devices and their uses. तो बेटा, सबसे पहले हम जानते हैं कि input devices होती क्या हैं. What are input devices? The devices through which we enter data and instructions into the computer are called input devices. ऐसे devices जिनकी मदद से हम data और instructions computer के अंदर enter करते हैं, उनको हम input devices कहते हैं. For example, इसकी बहुत सारी examples हैं. Keyboard, mouse, trackball, joystick, light pen, scanner, web camera, digital camera, microphone. ये बेटा different input devices हैं. So, are you ready to learn about some of input devices? Number one, yes, this is the keyboard. इसको हम keyboard कहते हैं. A keyboard is the most commonly used input device. It is used to enter data into a computer. There are some extra keys such as function. Keys are available for various operations. Keyboard सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली input device है जिसकी मदद से हम data computer में दाखिल करते हैं. There are some extra keys such as function keys are available for various operations. इस पर कुछ अजाफी keys भी होती हैं जिनकी मदद से हम different functions computer पर apply कर सकते हैं. Keyboard is the most commonly input device. ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली input device है. अब हम अपनी दूसरी input device के मुतालिक जानते हैं वो क्या है. Yes, this is the
माउस, इसको हम माउस कहते हैं। अ माउस इज ऑल्सो अ कॉमनली यूज्ड इनपुट डिवाइस। इट हैज टू और मोर बटन्स दैट परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस। द स्क्रोल व्हील, ये स्क्रोल व्हील है, एक्ट एज द थर्ड बटन, ये इसके थर्ड बटन के तौर पर काम करता है। ये एक बटन है, ये दो बटन है और ये स्क्रॉल व्हील है। इट इज़ यूज टू सेलेक्ट ऑब्जेक्ट एंड टेक्स्ट एंड ड्रॉ पिक्चर्स ऑन द कंप्यूटर। इस ट्रैक बॉल की मदद से हम अपने डेटा को, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट को और पिक्चर्स वगैरह इसकी मदद से हम कंप्यूटर पर ड्रॉ कर सकते हैं। अ माउस इज ऑल्सो कॉमनली यूज इनपुट डिवाइस। इसके ऊपर दो बटन्स होते हैं और एक स्क्रॉल व्हील होता है। इसके डिफरेंट एक्शंस भी होते हैं बेटा, जिसको हम क्लिक कहते हैं, डबल क्लिक कहते हैं, राइट क्लिक कहते हैं और वेरियस, इसके ज़रिए हम डिफरेंट टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। माउस के एक्शन की मदद से हम डिफरेंट टास्क को परफॉर्म करते हैं। अब हम अपनी तीसरी डिवाइस की तरफ चलते हैं। यस, दिस इज द ट्रैक बॉल। इस डिवाइस को हम ट्रैक बॉल कहते हैं। अ ट्रैक बॉल इज सिमिलर टू अ माउस। ये बिल्कुल माउस की तरह का ही होता है एंड कैन बी यूज्ड इट इन इट प्लेस। हम इसको माउस की जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इट हैज अ बॉल ऑन द टॉप। इसके ऊपर एक बॉल होता है विच इज़ रोल्ड विद द फिंगर, जिसको हम अपनी फिंगर के मदद से रोल करते हैं। टू मूव द पॉइंटर ऑन द स्क्रीन, ये पॉइंटर जो है इसको जब हम इसको रोल करते हैं तो ये पॉइंटर जो है हमें इस पर मूव करता हुआ नज़र आता है। ट्रैक बॉल भी माउस की तरह ही होता है और इसको हम माउस की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके ऊपर एक बॉल होता है जिसको हम अपनी उंगली की मदद से रोल करते हैं और पॉइंटर को स्क्रीन पर इस्तेमाल करते हैं। अब हम अपनी नेक्स्ट डिवाइस की तरफ चलते हैं। यस, दिस इज़ द जॉयस्टिक। ये तो आपकी फेवरेट डिवाइस है। जी हाँ, अ जॉयस्टिक इज़ यूज्ड टू मूव ऑब्जेक्ट लाइक प्लेयर्स इन वेरियस कंप्यूटर गेम्स। जॉयस्टिक को हम गेम्स के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं जो हम कंप्यूटर पर खेलते हैं, और ये डिफरेंट प्लेयर्स जो हैं इसकी मदद से अपनी गेम्स को परफॉर्म करते हैं। और द पॉइंटर ऑन द स्क्रीन, और जो भी यानी कि गेम में पॉइंटर होता है उसको इस जॉयस्टिक की मदद से हम कंट्रोल करते हैं। ऑल्दो अ कीबोर्ड कैन ऑल्सो बी यूज फॉर द सेम पर्पस, हम कीबोर्ड को भी अपनी गेम्स खेलने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। द जॉयस्टिक मेक इट ईजियर बाय प्रोवाइडिंग बेटर कंट्रोल। जॉयस्टिक हमें बेटर कंट्रोल देती है अपनी गेम्स खेलने के लिए। तो बेटा, अभी जो हम लोगों ने पढ़ा है उसके मुतालिक हम जानते हैं कि हमें कितना पता चला है कि हम लोगों ने क्या पढ़ा है। अ डिवाइस इज यूज टू एंटर डेटा इनटू द कंप्यूटर। ऐसी डिवाइस जो हम लोग जिसकी मदद से डेटा कंप्यूटर में एंटर कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं? यस, उसको हम कीबोर्ड कहते हैं। नंबर टू पे है, अ डिवाइस हैज टू और मोर बटन्स ऑन इट। किस डिवाइस के ऊपर टू और मोर बटन्स होते हैं? यस, यू हैव रेड। यस, हम इसको माउस कहते हैं। अ डिवाइस हैज अ बॉल ऑन द टॉप। हमारी जिस डिवाइस के ऊपर बॉल होता है उसको हम क्या कहते हैं? यस, उसको हम ट्रैक बॉल कहते हैं। Our device is used to play game on the computer. Device जिसकी मदद से हम
कंप्यूटर पर गेम्स खेलते हैं उसको हम क्या कहते हैं? यस, उसको हम जॉयस्टिक कहते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये चारों इनपुट डिवाइसेस समझ आ गई होंगी, कीबोर्ड, माउस, ट्रैकबॉल और जॉयस्टिक। अब इसके मुतालिक बेटा मेरे पास आपके लिए एक होम टास्क है, होम असाइनमेंट है। सब बच्चे गौर से सुनेंगे। रीड दीज फोर इनपुट डिवाइसेस, कीबोर्ड, माउस, ट्रैकबॉल एंड जॉयस्टिक केयरफुली। इनको आपने, इन चारों डिवाइसेस को गौर से पढ़ना है, जिसमें कीबोर्ड है, माउस है, ट्रैकबॉल है एंड जॉयस्टिक है। एंड ट्राई टू यूज देम अंडर द ऑब्जर्वेशन ऑफ योर एल्डर। और किसी बड़े की हेल्प की मदद से आप लोगों ने इसको जो है वो यूज करना है। टिल द नेक्स्ट लेसन, स्टे होम, स्टे सेफ, अल्लाह हाफिज़।